एक मेहरबान लेकर जाते हुए रास्ते में एक खमियाल के बच्चे को देखती है। हमदर्दी के जज्बे के साथ वहां से नरमी से उठाकर अपने घर ले जाती है। वहां वहां के मरहम पट्टी करती है, इसे खाना खिलाती है और मोहब्बत से इसकी देखभाल करती है। कुछ दिनों में अलवकाबचा सेहत याब हो जाता है और दोबारा हारने के काबिल हो जाता है। जैसे है वह मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाता है, बलिया से इसके खानदान के पास छोड़ आती है ताकि वह अपनी कदरती जिंदगी गुजार सके। यह दिल को छू लेने वाली के अनीर हमदलिया और हमदर्दी की एक खूबसूरत मिसाल है।